भारत के विपक्षी नेताओं ने 7 मई की रात को पाकिस्तान के आतंकी ठिकानों पर सेना के ऑपरेशन सिंदूर की सराहना की है। तिरुवनंतपुरम से कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने एक्स हैंडल पर लिखा, आज मुझे अपने देश पर गर्व है। वहीं एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने ऑपरेशन पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि पाक के डीप स्टेट को कड़ा सबक सिखाया जाना चाहिए। विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने भी ऑपरेशन सिंदूर की सराहना की। उन्होंने एक्स हैंडल पर लिखा, हमें अपने सशस्त्र बलों पर गर्व है। समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव और झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी भारतीय सशस्त्र बलों की सराहना की। बता दें कि भारतीय सेना और वायुसेना द्वारा संयुक्त अभियान में 7 मई को पाकिस्तान और पाक अधिकृत कश्मीर में आतंकी ठिकानों को निशाना बनाया गया। गौरतलब है कि ऑपरेशन सिंदूर के तहत पाकिस्तान और पाक अधिकृत कश्मीर में कुल 9 ठिकानों को निशाना बनाया गया है। भारत ने 22 अप्रैल को पहलग में हुए आतंकी हमले के बाद पाकिस्तान को निशाना बनाया गया, जिसमें 26 निर्दोष लोग मारे गए थे। टैरिफ ही सब